आए हैं तो काटेंगे एक रात तुम्हारी बस्ती में, आए हैं तो काटेंगे एक रात तुम्हारी बस्ती में, चाहोगे तो कर लेंगे दो बात तुम्हारी बस्ती में, और मन के सूने आंगन में यदि बन के घटा छा जाओगे, कर देंगे हम गीतों की बरसात तुम्हारी बस्ती में, कर देंगे हम गीतों की बरसात तुम्हारी बस्ती में। अच्छा, मैं आगरा से आया हूँ। आगरा सुलह कुल की नगरी है, प्यार मोहब्बत की नगरी है, लेकिन उसके साथ एक कथा भी जुड़ी हुई है कि जो प्रेमिका थी शाहजहाँ की मुमताज महल, वह उनसे छूट गई, जिंदगी का साथ उनसे छूट गया, वो हो गए वियोगी। और हमारे पंत जी ने कहा कि वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, निकल कर आँखों से चुपचाप बही होगी कविता अनजान। तो उसी परंपरा से मैं आपको, मेरी शक्ल देख के भी लग रहा हुआ थोड़ा बहुत बिखरे हुए बाल, बेतरतीब कपड़े, बड़ी हुई दाढ़ी, थोड़ा नहीं गहरी चोट खाया वार्षिक टाइप, तो उस रंग की कविता आपको थोड़ा बहुत सुनाने की कोशिश करता हूँ। तो अगर आप मन बना दें तो मैं प्रारंभ होता हूँ। धन्यवाद। कुछ यादों के सावन है और कुछ सपने मन भावन है, कुछ यादों के सावन है और कुछ सपने मन भावन है, सन्नाटों की गूंजे हैं और महफिल का खालीपन है, अब तो तुम बिन प्रियतम मेरे, अब तो तुम बिन प्रियतम मेरे, शेष यही जीवन धन है, अब तो तुम बिन प्रियतम मेरे, शेष यही जीवन धन है, थोड़ा सा आकाश घनेरा बहुत रेत की तड़पन है, थोड़ा सा आकाश घनेरा। धन्यवाद। इसी सिलसिले में एक और चार लाइनें याद आती हैं। हम तो तेरे इश्क में हमदम सारा जमाना भूल गए, हम तो तेरे इश्क में हमदम सारा जमाना भूल गए, हमें याद हैं सारे किस्से, हमें याद हैं सारे किस्से, तुम अफसाना भूल गए। और चौथी लाइन पे आपका आशीर्वाद जरूर चाहूंगा कि पलकों का आकाश बिछा कर जिनकी राहें देखी थी, पलकों का आकाश बिछा कर जिनकी राहें देखी थी, रात हुई तो वो मेरे सपनों में आना भूल गए, रात हुई तो। धन्यवाद। एक और इसी सिलसिले का एक और चार लाइनें एक उत्तर। साहिल ही किनारा कर ले तो लहरों से शिकायत क्या करिए, साहिल ही किनारा कर ले तो लहरों से शिकायत क्या करिए, बस एक तजुर्बा काफ़ी है अब और मोहब्बत क्या करिए, कितनी ही रातें बीत गई इस दिल को बस ये समझाने में, बस ये समझाने में, कितनी ही रातें बीत गई दिल को बस ये समझाने में, जब याद का सूरज डूब गया फिर चांद की आफत क्या करे। और एक गजल और दो तीन शेर मेरे पास है, सुनिएगा। सुना है गुल की फिकर हमेशा, उसे तो सारी उम्र रही है, सुना है गुल की फिकर हमेशा, उसे तो सारी उम्र रही है, सुना है गुल की फिकर हमेशा, उसे तो सारी उम्र रही है, हमारे ताल्लुक से आज चाहे भले वो तितली मुकर रही है, हमारे ताल्लुक से आज चाहे भले वो तितली मुकर रही है, ये दश्त सहरा जो बन गए हैं,
ये दश्त सहरा जो बन गए हैं, नया हमारा एक आबदाना। ये दश्त सहरा जो बन गए हैं, नया हमारा एक आबदाना। बुतों की बस्ती को तर्क करके हमारी हस्ती संवर रही है। बुतों की बस्ती को तर्क करके हमारी हस्ती संवर रही है। और क्या हाल है सुनिएगा, कि सलीके से मैं गधे हैं जाते, सलीके से मैं गधे हैं जाते, सलीके से आ रहे हैं सागर, सलीके से मैं कदे हैं जाते, सलीके से आ रहे हैं सागर, सलीके से ही हलक से जाना, सलीके से ही हलक से जाना, लाल परी भी उतर रही है। थोड़ा शरारती साहब ध्यान दीजिएगा, आती है। खुदारा उसके मोहल्ले से हो, खुदारा उसके मोहल्ले से हो, कभी मिलो तो जरूर कहना। खुदारा उसके मोहल्ले से हो, कभी मिलो तो जरूर कहना। शबे भी अच्छी गुजर रही है, शहर भी अच्छी गुजर रही है। और ये तो इसकी बात हो गई, अगर इजाजत हो एक और। कि किसी ने कहा कि केवल प्रेम वेम की बातें भी नहीं, कुछ दुनियादारी की बातें भी हो जाएं। कुछ हमारे आज के सच का अगर चार लाइनें में अगर आपके समक्ष पेश करना चाहता हूं, अगर ये सच मेरा सच न होकर आप कर भी सच हो, तालियों का आशीर्वाद दीजिएगा। एक गजल है कि इस दौरे जफा में भी ईमान जरा रखना, इस दौरे जफा में भी ईमान जरा रखना, इस दौरे जफा में भी ईमान जरा रखना, गुर्बत के लिए कुछ तो सामान जरा रखना, गुर्बत के लिए कुछ तो सामान जरा रखना। अगला शेर यूं हुआ कि कंक्रीट के जंगल में उगता ही नहीं कुछ भी, कंक्रीट के जंगल में उगता ही नहीं कुछ भी, कुछ खेत जरा रखना खलिहान जरा रखना, कुछ खेत जरा रखना खलिहान जरा रखना। रोटी के लिए चाहे करो सात समंदर पार, रोटी के लिए चाहे करो सात समंदर पार, रोटी के लिए चाहे करो सात समंदर पार, इस गांव की मिट्टी का अभिमान जरा रखना, इस गांव की मिट्टी का अभिमान जरा रखना। हर बार छली सीता, हर बार वो साधु था, हर बार छली सीता, हर बार वो साधु था, हर बार छली सीता, हर बार वो साधु था, हर युग में रावण की पहचान जरा रखना, हर युग में रावण की पहचान जरा रखना। फिर निखर ही जाएगी रंगत भी धड़कनों की, फिर निखर ही जाएगी रंगत भी धड़कनों की, इस दिल में विमल को तुम मेहमान जरा रखना, इस दिल में वतन को तुम मेहमान जरा रखना। और दो पंक्तियों के साथ अपना काव्य पाठ समाप्त करूंगा। कि साहित्य दर्पण के लिए दो पंक्तियां कहना चाहूंगा, कि
ज़ाहिर है कि मुसलसल और हरसों बिखराएगा, गुलदस्ताए अल्फाज अदब की खुशबू बिखराएगा। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।